सब। मैं प्रिया वाराणसी ब्लॉगर एक बार फिर से अपने चैनल में आप सबका स्वागत करती हूँ। और आज मैं जो वीडियो लेकर आई हूँ वो है एक रिक्वेस्टेड वीडियो। मेरी एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की थी, तो इसीलिए मैंने सोचा कि मैं भी, अब मेरी सब्सक्राइबर है तो उनकी रिक्वेस्ट को पूरा करना तो बनता तो है। तो इसीलिए आज मैं एक स्नीजिंग चैलेंज वीडियो लेकर आई हूँ। ये है रेड चिली पाउडर, और इसे मैं तब तक स्मेल करूँगी जब तक स्नीजिंग आना स्टार्ट ना हो जाए। देखते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैंने एक कपड़ा ले लिया है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं स्मेल करने की कोशिश कर रही हूँ। बहुत डर लग रहा है। अभी तक तो नहीं आया। लगता है हाथों से यहाँ पे टच करना पड़ेगा तभी आएगा। ये मैंने हाथ में ले लिया है ज़रा सा। अब मैं इसे अपने नोज़ के पास लगाती हूँ। पूरे नाक के अंदर चला गया है ये, और मुझे लगता है कि अब मुझे छिलकाना स्टार्ट हो रहा है। बहुत जलन हो रही है नाक में। रेड चिली पाउडर है तो जलन तो होगी ही है। आँख से पानी आ रहा है, इसका मतलब ये नाक में लग रहा है बहुत। नहीं आया, फिर से स्टार्ट करना पड़ेगा। शायद आ रहा है। आ गया पहली चीख। तीसरी चीख। और भी आ रहा है। हाँ जी, नाक से पानी आने लगा। और भी और भी
कैसी लगी मेरी चैलेंज वीडियो आपको कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।